ये कोई बहुमंजिला इमारत नहीं, मानो तेज रफ्तार ट्रेन का डब्बा हो जो एक झटके में पटरी से उतर गया। वेनेजुएला में आए शक्तिशाली भूकंप ने कुछ ही सेकंड में कंक्रीट के इन विशाल ढांचों को धूल में मिला दिया। एक नहीं, दो इमारतें औंधे मुंह जमीन पर आ गिरी। अंदर कितने लोग थे, कितने बच पाए और कितने अब भी मलबे में दबे हैं, इसका जवाब तलाशने के लिए रेस्क्यू टीमें लगातार जुटी हैं। कुछ सेकंड का कंपन, लेकिन दर्द ऐसा जो शायद सालों तक नहीं मिटेगा।